नमस्कार। अभी हमको एक कॉल आया था। इस कॉल में हम लोगों ने ट्रिंकेट स्नेक को रेस्क्यू किया है। मराठी में तस्कर नॉन पॉइजनस स्नेक है। ये काफ़ी बार मैं आपको वीडियो में बता चुका हूँ। तो अभी ये जिस हालत में हमको मिला है, ये काफ़ी डैमेज है। शायद इसको किसी ने मारा होगा, शायद हो सकता है इसको रात को मारा होगा। तो ये काफ़ी डैमेज है। तो आपको एक बार दिखाता हूँ मैं, देखो। तो इसको किसी ने पत्थर से मारा होगा, या तो फिर या कुछ बिल्ली वगैरह ने इसको पकड़ने की कोशिश की होगी, उस झड़प में उसको कुछ मार लगी है। तो काफ़ी हद तक डैमेज है। तो अभी इसको क्या करेंगे, डॉक्टर के पास ले जाके दिखाएंगे आपको। डॉक्टर देख के चेक करके बताएगा। अगर वो एकदम सही तरीके से ओके होता है तो उसका ट्रीटमेंट करेंगे। तो फिर अभी उसकी जो नसीब में फिर हम भी कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि काफ़ी हद तक डैमेज है। हाँ, इसके लिए भागा नहीं। हाँ, और वैसे भी एक ऐसा ज़्यादा फास्ट मूविंग नहीं है। इसके अंदर 1% भी जहर नहीं रहता। अरे कभी समझो अगर ये ठीक भी रहेगा ना, तो ये ज़्यादा स्पीड में भागता नहीं। और ये जो सांप है, ये ज़्यादातर इंसान के पास या कभी कभी इंसान के घर में भी घुस जाता है चूहे खाने के लिए। तो ये बहुत घबराएगा तो ये बाइट लेता है। वो वो क्या कर रहा है, वो घबरा रहा है तो वो सेंस ले रहा है जीभ से। बहुत घबराएगा तो ही वो बाइट काटने की कोशिश करता है, नहीं तो वैसा काटता नहीं है। ये इंग्लिश में इसको बोलते हैं ट्रिंकेट, और मराठी में इसको बोलते हैं तस्कर, हिंदी में इसको बोलते हैं अलंकार। अलंकार मतलब कैसा, अलंकार का मतलब रहता है गहना। मतलब इसका ऐसा डिजाइन जो गहने जैसा दिखता है। ये बहुत रहते हैं अपने इधर। हाँ, ये अपने इधर बहुत कॉमन है। ये और रेड स्नेक, जिसको अपन धामन बोलते हैं ना। हाँ, रेड तो ये दो स्नेक अपने इधर बहुत कॉमन है। कभी भी आपको दिखे तो इसको पहचान सकते हैं ना।